देखो भाई होंडा शाइन का इंजन प्रॉब्लम हुआ है, इंजन में साउंड आ रहा है इंजन इस से। बाइक के अंदर किस अभी वो चीज़ का ठीक साउंड है करेगा। वो देखेंगे। नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल जीके वर्कशॉप पर। दोस्तों ये मेरे पास में होंडा शाइन है 125 एसवी शाइन है ये। और इस बाइक के साथ एक पीछे की कहानी है। कस्टमर एसपी ने शाइन है ये, इस बाइक को अपने होंडा फ्रेंड से 125 मंगकर का लेके है। आया था और इस बाइक को चलते चलते रास्ते पे इसका इंजन से बहुत ही ज़्यादा साउंड आना शुरू हो गया। अचानक से इसके अंदर साउंड आना शुरू हुआ और वो जो साउंड है वो काफ़ी ज़्यादा साउंड है। तो इस बाइक के अंदर क्या प्रॉब्लम है वो देखेंगे। तो पहले इस प्रॉब्लम को किस तरीके से आपको डायग्नोस करना है वो देखेंगे। तो पहला ये उठा स्टेप लिया हमारा अभी। जाता है कि इंजन के अंदर यहाँ पे ऑयल है या नहीं। तो इसका गेज हम ओपन इंजन करेंगे ऑयल चेक करेगा और ये अभी, चेक करेंगे देखिए कि इसके इंजन ऑयल अंदर है या नहीं। इंजन के अंदर ऑयल है या नहीं। तो इसे ओपन करते हैं और यहाँ पे ओपन कर लिया अभी। इंजन ऑयल तो बराबर है, ठीक है। इंजन ऑयल तो ठीक है शायद। ऑयल है यहाँ पे इंजन पे। हाँ इंजन ऑयल भी और ठीक है भाई। ऑयल इसका सही, ठीक है। तो एक बार इसे ठीक है। कपड़े से हाँ क्लीन करना है। क्लीन करने के बाद हाँ, क्लीन करना भी ज़रूरी है। और यहाँ देखेंगे अगर क्लीन नहीं किया तो अंदर चला जाएगा, तो इंजन ऑयल इसका सही। धूल मिट्टी चला अभी जाएगा दूसरा अंदर। स्टेप जाता हमारा कि इसका जो इंजन का ऑयल है वो कैसे ऊपर आ चेक रहा किया? है या नहीं हेड पे यहाँ पे। तो इसे चेक करने हाँ के लिए वो भी यहाँ पे सही आप है, अंदर ऊपर की जा साइड रहा है या नहीं देखेंगे। चेक करना होगा, उसको भी चेक करना होगा। 8 नंबर का बोल्ट है। अगर इससे ऊपर लूज इंजन करेंगे ऑयल और नहीं बाइक जाएगा को तो स्टार्ट करेंगे, उससे पता ऊपर ये का जो चलेगा पार्ट्स है कि वो हमारा यहाँ पे ऑयल आ रहा है कि नहीं। खराब हो उसके लिए जाएगा। ये साइड पैनल ओपन करते हैं। इसलिए ये भी इस जरूरी तरीके है, से ऊपर लूज करने के बाद इंजन इसे ऑयल हम जाता है या यहाँ नहीं से ये भी टोटल चेक करना ओपन कर जरूरी है। देंगे। तो यहाँ देखने पर भी पता चल जाएगा कि यहाँ से ऑयल आ रहा है कि नहीं ये बोल्ट को। तो बाइक को करेंगे स्टार्ट नाट करो। खोल लिया अभी, चेक करेगा अभी ऊपर इंजन ऑयल आता है या नहीं। स्टार्ट कर लिया अभी। हाँ इंजन ऑयल तो आता है, अभी हमारा ऑयल तीसरा तो स्टेप आता है जाता है भाई। इसका जो टाइमिंग चेन है उसे चेक करने के लिए। तो काफ़ी बार ऐसा होता है कि जो इलेक्ट्रिशियन होता है घर के, हाँ ये टाइमिंग से इनका तो साउंड नहीं लग रहा है, देखेंगे आप लोग, लेकिन फिर भी चेक करना होगा टाइमिंग से इनका या नहीं। तो ये 8 नंबर के 2 बोल्ट इसमें लगे हुए हैं और एक ये इलंकी बोल्ट है इसके अंदर। तो मैं इसे ओपन करता हूँ पहले फटाफट, तो बोल्ट उसके बाद है। इसका प्रॉब्लम हमें पता चल जाएगा। ये पूरा शॉर्टकट है, कम टाइम में आप बाइक को इस तरीके से चेक करेंगे। ये अभी टेंशनर खुल रहा है, देखते हो क्या होता है, टेंशनर खराब है या नहीं। तो ये आगे टेंशनर बाहर भाई बहुत ठीक है। ये अच्छी हमारा तरह से काम वो जब ये कम टूट कर जाता रहा है है। इसका पतला सा ये पत्ती होती है, ये टूट जाती है तो ये अंदर चला जाता है। तो उससे क्या होता है टाइमिंग चेन हमारा पूरा लूज हो जाता है, इससे साउंड आता है। हो जाएगा। ये सही है हमारा। अभी हमारा जो चौथा स्टेप जाएगा वो इसका टैबिट कवर, ऊपर का जो टॉप कवर है इससे ओपन करना होगा। उसके बाद यहाँ पे टैबिट का जो रॉकर है उससे चेक करना है। इसके लिए ये सारा कुछ ओपन करना होगा। हाँ ये हो सकता है, पेट्रोल टैंक ओपन करना रॉकर होगा। हो सकता है। इसका टैबिट कवर ओपन करने के लिए 10 नंबर का बोल्ट ये है, 10 का ये है, तो ये पाइप निकल आएगा। दूसरा यहाँ पे ये है तीसरा और चौथा बोल्ट इस जगह पे, ठीक है। तो इसे मैं ओपन करता हूँ पहले। अभी मैं रोकर देखता हूँ तो यहाँ हाँ इसकी आवाज़ होगा सर। रॉकर ये खत्म, ठीक है। इसको टॉप पे लाएंगे, उसके बाद पता चलेगा। हाँ पहले पिस्टन को टॉप में आना चाहिए, टॉप में ले आओ, उसके बाद चेक करना। हाँ ज़्यादा होगा ये। यहाँ पे आप देखेंगे तो इससे साउंड आ रहा है, ठीक है। हाँ रॉकर से साउंड आ रहा है भाई। ये दूसरा हम इंटेक का देखेंगे तो ये इस पर साइड प्ले है हल्का, ठीक है। और इस पर जो हमारे छर्रे हैं ये सही। इसका जो कैप शाफ्ट है वो भी इधर पे रगड़ा हुआ है अंदर की साइड, क्योंकि ये ख़राब हुआ है तो इसका कैप शाफ्ट भी ख़राब हुआ होगा। तो इसे ओपन करने के लिए सिंपल है, स्पॉकेट बाहर निकालना है, टाइमिंग स्पॉकेट। उसके बाद यहाँ पे ये सिंगल स्टेट खोलेंगे ये वाला,
दूसरा ये 8 नंबर का बोल्ट है, इसे ओपन करेंगे और इसका पिन इधर से बाहर आ जाएगा। तो यहाँ पे इस रॉकर को आप देखेंगे तो इसी कंडीशन इस खोल तरीके लिया से अभी, खराब हो रही है। पूरा वही और इसके बर्बाद जो हो गया ये roller रॉकर। छपे होते हैं वो इस तरीके से टूट के इसके इंजन के अंदर चले गए। यहाँ पे आप इसका जो भी छर्रे हैं वो मैग्नेट के थ्रू से आप निकाल सकते हैं। तो आजू बाजू ऐसे टच करके और आप इस तरीके से निकाल सकते हैं। देखो यहाँ पे दो छर्रे वापस बाहर आए हैं। इसी तरीके से आपको हेड के अंदर आपको घुमाकर ऐसे चेक कर लेना है मैग्नेट को, और इसके अंदर जो भी छर्रे होंगे वो वापस बाहर आ जाएंगे मैग्नेट के थ्रू से। इस तरीके से देखो एक ये निकला, और दूसरी हाँ चीज़ ये की बात सही की जाए है, तो मैग्नेट से बाहर यहाँ निकल पे सकते हैं, बोल्ट बहुत छोटा छोटा चीज़ है कई इसलिए। बार इंजन का काम करते हैं तो उसमें कई बार ऐसा होता है कि सिंगल रॉकर ख़राब होता है और हम सेट डाल देते हैं। तो वही रॉकर ये गोल्ड रॉकर है, और इसके अंदर हम इस बाइक के अंदर फिटिंग करेंगे और इसका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। तो यहाँ पे हमने इसका पूरा टैपिट कवर इसका फिटिंग कर दिया है, पूरा टेस्टर टाइट कर दिया है, और फ्यूल टैंक भी इसका टाइट हो रहा है, पूरा लगा दिया दूसरा भाई। चीज़ इस बाइक को हम स्टार्ट करके चेक करेंगे तो इसका फ्यूल पाइप लगाते हैं यहाँ पे, शायद अभी नहीं आएगा और साउंड, इसे ऑन करते हैं। अभी और यहाँ साउंड नहीं पे आएगा शायद। इग्निशन मैं ऑन करता हूँ, उसके बाद मैं लगाता हूँ ये सेल। रॉकर की साउंड था भाई। तो इसका बैटरी डाउन है, किक लगाएंगे, किक लगाओ। देखो बाइक का इंजन जो साउंड कर रहा हाँ था अभी सही हो गया। बिल्कुल अभी ऐसा स्मूथ साउंड आ गया है बिल्कुल। मैं आपको माइक के थ्रू हाँ ये सही है, तो बहुत परफेक्ट साउंड हाँ आया है। साउंड तो अब सही हो गया। यहाँ पे थोड़ा सा मैं बाइक को रेस करूँगा। ये सही है। इसके अंदर साउंड आ गया। छोटा सा प्रॉब्लम था, काफ़ी परेशान किया। इसका जो रॉकर है ये टूटा था, इसके चलते इसके अंदर इंजन के अंदर साउंड आ गया। तो हमने इसका कम पैसे से कस्टमर का काम कर दिया, वो इसलिए क्योंकि ये कस्टमर बाहर के हैं, उस हिसाब से हमने काम कर दिया। तो आप प्रॉब्लम तक इस तरीके से पहुँचे और प्रॉब्लम सॉल्व इस तरीके से करें। तो ठीक है दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो पर अगले किसी नए टॉपिक को लेकर। बहुत अच्छी तरह से काम किया है भाई।